सो गाइज़ यहाँ पे मेरे बन रहे हैं फ्राइज़, बहुत टेस्टी वाले, आप देख सकते हो। और यहाँ पे गर्मा गर्म चाय, और इनको ज़्यादा नहीं करना है, बस इन्हें थोड़ा सा तलना है। और ये गर्मा गर्म चाय डल रही है। आहा, ये एक हाथ से डाल रही हूँ इसलिए मैं ऐसे करना पड़ रहा है मुझे, साफ।